अस्सलाम वालेकुम दोस्तों जनाब अज माशाल्लाह भाइयों वास्ते 5 जानवरों की लाड़ लैके जनाब शहजाद गोट फार्म के माशाल्लाह 7 महीने के जनाब जानवर ने माशाल्लाह 5 जानवर टोटल ने इंशाल्लाह एक एक करके चेक कर सो इंशाल्लाह थोड़ा दिल खुश हो सी VIP माशाल्लाह दाने लैके आए जनाब माशाल्लाह 2026 की कुर्बानी वास्ते बेहतरीन तैयार होने वाले जानवर। सब तो पहले तुम टोर फेर के चेक करा रहे हैं इंशाल्लाह एंड से भी टोर फेर के चेक करा के इन्हों का रेट इंशाल्लाह बिल्कुल माकूल दिसे चीज़ है माशाल्लाह नंबर 1 क्वालिटी से माशाल्लाह चिट्टे ताल दे चिट्टे मक्खी चीने इस तरह की अगर कट्ठी लाट तुम लवन जाओ ना मंडिया तो भी इंशाल्लाह तुम्हें मुश्किल मिल सी ठीक है। लेकिन शहजाद गोट फार्म से माशाल्लाह 5 जानवर जनाब चिट्टे मक्खी चीने माशाल्लाह आ चुके हैं जनाब और एक एक करके इंशाल्लाह इन्हों की तुम वीडियो भी शेयर करने हैं। बाकी सब तो पहले तुम टोर फेर के चेक करा दी जानवर बहुत माशाल्लाह कमाल दे जानवर ने जनाब 7 महीने जनाब इन्हों की एज है माशाल्लाह VIP जानवर ने माशाल्लाह जी चेक करो मोटी लाद यानी कि मोटी फ्रेम दे बेहतरीन डबल बॉडी दे जानवर चंगे 2026 की कुर्बानी वास्ते बेहतरीन तैयार होने वाले जानवर फुल एक्टिव माशाल्लाह और PPR की वैक्सीन भी जनाब इन्हों हुई हुई है। बाकी माशाल्लाह इन्हों खुराक की लोड़ है इंशाल्लाह जिमें जिमें खुराक पास हो उवें जानवर अल्लाह के हुक्म नाल तुहानूं रिजल्ट देसन। बाकी माशाल्लाह जी जानवर चेक कर लो ठीक है। सब तो पहले तुम टूर फेर के चेक करा रहे हैं। बाकी ना अगर तुमको कला कला पसंद है जनाब 2 WhatsApp नंबर और कॉल नंबर स्क्रीन तो चल रहे हैं इन्हों तो जनाब तुसा फोटो स्क्रीनशॉट सेंड करके अलग रेट भी इन्हों लै सकते हैं। कला कला कोलो सी वखरा रेट उसी जेड को दोस्त कट्ठी लाड़ ली सी इंशाल्लाह बिल्कुल मुनासिब मकूल रेट भाइयों देने। बाकी जनाब दोस्तों कले कले जानवर चेक करा दे तसली नाल। ए दोस्तों माशाल्लाह जनाब पहले नंबर ते वाइट मक्खी चीना माशाल्लाह बच्चा चेक करो जनाब उम्र दी 7 महीने माशाल्लाह VIP चीज़ है जनाब चिट्टे माशाल्लाह ताल दे विच शो कलर दा बच्चा माशाल्लाह लंबाई पॉइंट माशाल्लाह चेक करो बेहतरीन है जनाब लंबाई ज़बरदस्त है माशाल्लाह चिट्टी आँख दे विच और नकोड़ा बड़ा VIP है माशाल्लाह। बाकी नज़दीकों के जनाब तुम एक कलर पशम चेक करा देने माशाल्लाह लंबाई चेक करो जनाब माशाल्लाह बहुत ही कमाल दी लंबाई है जनाब माशाल्लाह चेक करो जनाब खुली खाल दा बच्चा माशाल्लाह बेहतरीन चौड़ा सीना और जनाब अगर फेस की गल की जाए माशाल्लाह बहुत ही प्यारा फेस है जनाब चिट्टी आँख दे विच जालर VIP माशाल्लाह 12 फेस माशाल्लाह ज़बरदस्त चीज़ है जनाब। ये पहले नंबर वाला माशाल्लाह जानवर चेक करो बहुत ही VIP माशाल्लाह बच्चा है जनाब ये चेक करो माशाल्लाह। उस बाद दूसरे नंबर वाला चेक करा देने और ये जनाब दूसरे नंबर ते माशाल्लाह ये भी चिट्टा मक्खी चीना और जनाब डबल बॉडी का माशाल्लाह जानवर है उम्र जनाब यदि 7 महीने बेहतरीन और VIP चीज़ है माशाल्लाह खुली खाल दा जानवर है जनाब मोटा ताज़ा माशाल्लाह डबल बॉडी दे विच और चंगा वजन और कद करने वाली माशाल्लाह नंबर 1 क्वालिटी दी माशाल्लाह जनाब जानवर है चेक करो जनाब। कलर पसंद की गल की जाए माशाल्लाह शो कलर है जनाब चमकदा कलर माशाल्लाह जिसामत बेहतरीन मोटी जिसामत दे विच मोटी लत चौड़ा सीना बेहतरीन और वाइट आँख नकोड़ा माशाल्लाह चेक करो जनाब बेहतरीन नकोड़ा कमाल दी चीज़ है माशाल्लाह जी। ये जी चेक करो कान चेक करो लंबे और चौड़े माशाल्लाह कान फुल एक्टिव माशाल्लाह जनाब जानवर है जनाब चेक करो माशाल्लाह। ये जी चेक करो माशाल्लाह ये दूसरे नंबर वाला जानवर आ गया। ये जी तीसरे नंबर वाला माशाल्लाह जानवर चेक करो हुसनदार माशाल्लाह लंबाई बेहतरीन जनाब और डबल बॉडी दे माशाल्लाह जानवर है भी उम्र जनाब 7 महीने चीज़ माशाल्लाह VIP है जनाब और 2026 की कुर्बानी की तैयारी वास्ते ज़बरदस्त जानवर माशाल्लाह तैयार होने वाला चेक करो माशाल्लाह कलर बड़ा VIP है शो कलर का माशाल्लाह जानवर है और जनाब चिट्टा तल बरीक चिड़ंग ज़बरदस्त लंबाई है माशाल्लाह जी। लात चेक करो बिल्कुल मोटी माशाल्लाह फेस बहुत कमाल है जनाब फेस चेक करो माशाल्लाह बेहतरीन माशाल्लाह चीज़ है ना ज़बरदस्त जनाब अल्लाह दे हुक्म जनाब दुआ में याद कर सो जनाब इस तरह चीज़ इंशाल्लाह पाल सो जनाब चीज़ माशाल्लाह चेक करो नंबर 1 चीज़ है माशाल्लाह ये तीसरे नंबर आ गया और ये भी नंबर 4 ते माशाल्लाह बच्चा चेक कर लो वाइट मक्खी चीना माशाल्लाह डबल बॉडी का बेहतरीन माशाल्लाह चीज़ है जनाब और इन्हें जेड़ा मर्जी जनाब तुम ब्रीडिंग वास्ते रखो माशाल्लाह बेहतरीन बच्चे कलर माशाल्लाह बड़ा प्यारा है और जनाब कुर्बानी वास्ते पालो माशाल्लाह ज़बरदस्त तैयार होने वाले जानवर है माशाल्लाह डबल बॉडी दे बेहतरीन शो कलर माशाल्लाह चेक करो जनाब चीज़ नंबर 1 क्वालिटी माशाल्लाह फेस बड़ा प्यारा है जनाब और सीने तक माशाल्लाह जालर जनाब चिट्टी आँख दे ज़बरदस्त माशाल्लाह बच्चे है जनाब चेक करो। ये जी माशाल्लाह नंबर 4 ते आ गया जानवर बहुत कमाल दा माशाल्लाह
है जी नंबर 5 ते माशाल्लाह बच्चा चेक करो जनाब 7.5 महीने एज माशाल्लाह वाइट माशाल्लाह ताल दे विच बेहतरीन माशाल्लाह बच्चा जनाब चिट्टे ताल दा माशाल्लाह वाइट मक्खी चीना लंबाई माशाल्लाह बहुत प्यारी है जनाब चेक करो ये जी चेक करो माशाल्लाह लंबाई बहुत प्यारी माशाल्लाह कलर चेक करो जनाब बिल्कुल माशाल्लाह शोक बलदा माशाल्लाह कलर जनाब चेक करो चिट्टी आँख दे विच माशाल्लाह बरीकी वाला जानवर है जनाब माशाल्लाह जी चेक करो ये जी नंबर 5 ते माशाल्लाह आ गया बेहतरीन और ज़बरदस्त माशाल्लाह बच्चा। बाकी जनाब तुहानू एक एक करके जानवर भी चेक करा दिता है। बाकी दोस्तों रेट की गल की जाए ये नाल जनाब रेट मंडिया तो मैं हालांकि साडा रेट मकसद साडा होंदा ही ये चेक करावन दा कि ताकि दोस्तों नू रेट मार्केट का भी पता चले और शहजाद गोट फार्म के रेट का भी पता लगे। ठीक है रेट करावन नाल जनाब इन्हां दा जनाब 75 हज़ार है 60 हज़ार फाइनल इन्हां दा रेट है कला कला को लैसे तो वक्रा रेट है। बाकी इंशाल्लाह रात तक करसो फुल भाइयों नाल गुंजाइश हो सी 60 हज़ार इन्हां दा रेट है बाकी रात तक इंशाल्लाह गुंजाइश हो जासी। बाकी जनाब आज की वीडियो इतना